क्या ये मैसेज आपके फोन पर भी आया था? अगर आया था तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं। ये मैसेज एनडीएमए यानी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से आया था। ये एक सेल ब्रॉडकास्ट था। है क्या ये सेल ब्रॉडकास्ट? सेल ब्रॉडकास्ट एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके जरिए सरकार एक समय पर लाखों करोड़ों मोबाइल पर मैसेज भेज सकती है बिना किसी का नंबर सेव किए। ये एक टेस्ट मैसेज था। ये इसलिए भेजा गया था ताकि ये पता किया जा सके कि क्या सही ढंग से ये टेक्नोलॉजी काम कर रही है या नहीं, ताकि असली आपदा आए जैसे भूकंप, बाढ़ या कोई बड़ा खतरा तो ये सिस्टम तुरंत आपको अलर्ट कर सके। और हाँ, आपका दोस्त टेंशन में ना रह जाए इसलिए ये वीडियो उसे जरूर शेयर करें।